खतरनाक सिरप कोल्ड ड्रिप के बाद अब कुछ और दवाइयां ऐसी हैं बाजार में जिसे महाराष्ट्र सरकार और एफडीए ने पूरी तरीके से बैन कर दिया है। ये दवाइयां कितनी खतरनाक हैं और कितनी घातक हैं, इस पूरे मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस समय स्टेट ड्रग कंट्रोलर के जॉइंट कमिश्नर DR गहानी साहब हैं। उनसे बात करते हैं। सर, कोल्ड ड्रिप तो महाराष्ट्र में आई नहीं थी, वो बैच आया नहीं था, लेकिन जो दो दवाइयां आप लोगों ने बैन की हैं वो कितनी खतरनाक है और कौन कौन सी दवाइयां हैं ये? नहीं, जो एमपी में बच्चों की डेथ का इश्यू है और उसमें 2 दवाई यूज की गई, उसमें और 2 कफ सिरप ऐसे पाया गया है कि उसमें डाइथिलिन ग्लाइकॉल जो इम्प्योरिटीज है वो है। कोल्ड ड्रिप में काफी ज्यादा मात्रा में नहीं, इसमें उतनी मात्रा में नहीं है। एक कप सिरप में 1.34% है और दूसरे में 0.61%। लेकिन ये भी परमिसेबल लिमिट से ज्यादा है। परमिसेबल लिमिट 0.1% है, उसके हिसाब से ये मात्रा ज्यादा है। तो इसको गवर्नमेंट एनालिस्ट ने नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी एडल्ट्रेटेड डिक्लेयर किया हुआ है। जो भी दवा नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी है, एडल्ट्रेटेड है, हमारे ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के हिसाब से कोई बेच नहीं सकता, कोई डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकता। और कंसिडरिंग द danger of such contamination of the diethylene glycol, we have already released the prohibitory order not to sell, not to use and not to distribute this drug in the Maharashtra. Okay. जी, कौन कौन सी दवाई हैं, मैन्युफैक्चरिंग कहाँ से है, आपने कंपनी को क्या बोला? ये दोनों जो कप सिरप्स है, ये एक है कि रेस्पीफ्रेस TR सिरप, जिसका बैच नंबर है R01GL 2523। ये रेडनेक्स फार्मास्यूटिकल करके है, गुजरात, उन्होंने बनाया हुआ है। और दूसरा रिलीफ सिरप जिसका बैच नंबर है LSL 25160 और उसका मैन्युफैक्चरर है, वो भी गुजरात में है, सेफ फार्मा। ये जी। तो ये भी कफ सिरप है या फिर कोई दूसरी सिरप है? ये दोनों कफ सिरप। ओके। तो इसमें आपने जो DEG है वो आपने बोला कि ज्यादा है, ये कितनी खतरनाक है अगर ये बाहर आती है और बच्चे लोग उसको कंज्यूम करते हैं? नहीं, DEG हमेशा खतरनाक ही है। वो DEG पेशेंट के जो वाइटल ऑर्गन है, किडनी है, उसका ब्रेन है, उसका लीवर है, ये अफेक्ट करते हैं और इट मे कॉज द डेथ ऑफ द पेशेंट। ओके सर, जितना बताता है कि ये स्टैंडर्ड्स के ऊपर था तो ये भी उतना ही इम्पैक्ट करेगा जो दवाइयां आप लोगों ने बैन किया महाराष्ट्र में? नहीं, जो कोल्ड ड्रिप है उसमें जैसा काफी मात्रा थी 48%, सो उसका एडवर्स इफेक्ट इनसे कंपैरेटिवली ज्यादा ही रहेगा। वो कंपैरिजन में इनमें जो DEG पाया गया है वो कंपैरेटिवली कम है। लेकिन फैटल है? हाँ, फैटल हो सकता है। ओके। तो यानी कि कहा जाए कि ये जो दवाइयां एक तरीके से बच्चे अगर कंज्यूम होते हैं, जस्ट लाइक पॉइजन, कोल्ड ड्रिप जैसा, ये जो कोल्ड ड्रिप का रिएक्शन बच्चों पे हो रहा है वो भी इम्पैक्ट हो सकता है इन दवाइयों से? नहीं, इससे जरूर इम्पैक्ट हो सकते हैं। तो सभी से हमारी गुजारिश है कि ये जो फिर से मैं नाम दोबारा लेना चाहूंगा, रेस्पीफ्रेस, ये रेंडेक्स फार्मास्यूटिकल गुजरात का प्रोडक्ट है और रिलीफ सिरप ये सेफ फार्मा गुजरात का प्रोडक्ट है। ये कप सिरप कोई यूज ना करे और उसका कोई सेल और डिस्ट्रीब्यूशन ना करेगा और उसका यूज और सेल और डिस्ट्रीब्यूशन इमीडिएटली हाल्ट किए। सर, आखिरी सवाल सर, ये जो सिरप है सिर्फ महाराष्ट्र में बैन है कि आप लोग जो दूसरे स्टेट्स हैं उनसे भी? ये हर एक स्टेट के लिए वैसा तो अप्लीकेबल होता है। कोई भी दवा यदि इस तरह से गवर्नमेंट एनालिस्ट द्वारा डिक्लेयर की जाती है तो ये कोई स्टेट में उसको फिर से बेचना या डिस्ट्रीब्यूट करना अलाउ नहीं है। फॉर ए प्रिकॉशनरी एंड फॉर द इंटीमेशन टू द अवर लाइसेंसी, और हमारी जो ग्राहक है या पेशेंट है उनको आसानी रहे या फॉर द सेफर साइड, हमने ये प्रोहिबिटरी ऑर्डर जारी किया है। ओके, थैंक यू सो मच सर। तो ये थे हमारे साथ महाराष्ट्र स्टेट ड्रग कंट्रोल के जॉइंट कमिश्नर DR गहानी जी। बता रहे कि 2 दवाइयां, अगर मैं आपको अपने कैमरे में राजेश खोल तो आपको देख सकते हैं कि 2 दवाइयां जो पूरी तरह से बैन की गई महाराष्ट्र में। इससे पहले जो कोल्ड ड्रिप सिरप थी बैच नंबर 13, ये महाराष्ट्र में नहीं आई थी।
रेस्टिफ्रेश टीआर सिरप है जो गुजरात की जो गुजरात में इसकी कंपनी है। दूसरी दवाई है रिलीफ सिरप, इसका भी बैच नंबर लिखा हुआ है और साफ में लिखा हुआ है कि जो डीईजी थी, इसमें डीईजी में रेस्टिफ्रेश टीआर सिरप में डीईजी 1.34% मिला है और रिलीफ सिरप में डीईजी 0.61% मिला है, यानी कि जो तय मात्रा है उससे ज्यादा मिला है। तो इसलिए महाराष्ट्र स्टेट ड्रग कंट्रोल ने ये कॉल लिया है कि ये दोनों दवाइयों को महाराष्ट्र में बैन कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये दवाइयां मार्केट में आती हैं और ये छोटे बच्चे अगर कंज्यूम करते हैं तो वो उनकी छोटे बच्चे की बॉडी पर खराब असर करेगा और जिस तरह से कोल्ड ड्रिंक का रिएक्शन बच्चों पर हो रहा है उसी तरह का रिएक्शन छोटे बच्चों पर हो सकता है। इसलिए महाराष्ट्र स्टेट ड्रग कंट्रोल ने एक बड़ा स्टेप लिया है, इन दो दवाइयों को पूरी तरह से महाराष्ट्र में बैन कर दिया गया है। मुंबई से कैमरामैन राजेश सापे के साथ विवेक गुप्ता, न्यूज 18 इंडिया।